तो दोस्तों, क्या आपको पता है सौरभ जोशी अपने पिताजी को कौन सी कार गिफ्ट करना चाहते हैं? अगर नहीं तो सौरभ जोशी ने क्या कहा ये देख लीजिए। पापा जी को गाड़ी चलाना सिखा रहा हूँ, इतनी अच्छी चला रहे हो, वो भी थार भाई, सीधा थार। इसके बाद पापा जी को गिफ्ट करूंगा मर्सिडीज या BMW। अरे बाप रे। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बात। नहीं तो गाइस अभी हम जा रहे हैं मर्सिडीज में, ये देखो ये है ना। और मैंने पापा जी को बोला है जल्दी से गाड़ी चलाना सीख लो, फिर मर्सिडीज गिफ्ट करूंगा, मर्सिडीज या BMW गिफ्ट करूंगा पापा को। मेरे को खुद के लिए तो नहीं, लेकिन पापा जी के लिए जरूर लूंगा एक कंफर्ट वाली मस्त। चलाएंगे तो बहुत